अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, सर्दी के इस मौसम में हर एक शख्स फ्लू खांसी से जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है। तो आज मैं आपके लिए एक ज़बरदस्त रेमेडी लेकर आई हूँ, जिसे इस्तेमाल करके आप खांसी या फ्लू से निजात हासिल कर सकते हैं। तो आज एक ज़बरदस्त सा हम काढ़ा बनाएँगे जो हमारी इम्यूनिटी, डाइजेशन को बेहतर करेगा और हमारी बॉडी को जो है वार्म करेगा। अगर आपको कोल्ड या कफ़ वगैरह है तो उससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो बेहतरी फ़ील होगी। इसे आप 1 या 2 दिन इस्तेमाल करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा जो है इससे फ़र्क होगा और इसको आपने यूज़ करना है। ट्रस्ट मी, आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इसको बनाने के लिए मैंने एक बर्तन में 2 कप के करीब जो है वो पानी ऐड कर लिया है। पानी ऐड करने के बाद घर में ही हमारे जो है ये सिंपल से इंग्रीडिएंट्स अवेलेबल होते हैं, जिसमें मैंने सौंफ ऐड कर लिए हैं। सौंफ भी हमारी जो दिमागी कमज़ोरी के लिए जो बहुत अच्छा होता है, नींद नहीं आती, इससे हमारी नींद भी जो है वो बेहतर होती है। इसके अलावा इसमें मैंने काली मिर्च साबुत ऐड की है और 2 से 3 जो है लौंग भी ऐड किए हैं। इसके भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। जो काली मिर्च है ये हमारे जिगर को जो है वो बेहतर बनाती है। इससे हमारे जो है खून की भी जो सफाई होती है। अक्सर हमारे सीने में जलन होती है या बलगम वगैरह हो जाती है, फेफड़े बंद हो जाते हैं, तो इसको खोलने में जो है वो काफ़ी मदद देती है। और अगर आप अपना वेट लॉस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये काली मिर्च का जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर हमारे सर में दर्द वगैरह हो जाता है तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो हमें हेल्प मिलेगी। इसके बाद मैंने इसमें अदरक ऐड की है और थोड़ी-सी हमने इसमें 2 से 3 जो है खुशबू के लिए हमने इलायचियाँ ऐड कर ली हैं। इलायची का पानी भी जो है वो आप ज़रूर यूज़ किया करें। सुबह निहार मुँह आप इनको बॉयल करके ले सकते हैं। अदरक भी हमारे खाने को जो है वो जल्द हज़म करती है, या जो खाँसी वगैरह, फ्लू, बलगम वगैरह में बहुत ज़्यादा जो है ये हेल्प आउट देती है। तो अगर आपको साँस का कोई मसला है, साँस लेने में दुश्वारी हो रही है, तो उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा जो है रिलैक्सेशन मिलेगी। अब ये तमाम चीज़ें जो हैं वो ऐड करके इनको पका लेना है तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए। और देखिए इसका कलर जो है वो बहुत ज़बरदस्त हो गया है और इसको आप पिएँगे तो आपको बहुत अच्छा और मज़ेदार भी लगेगा। वैसे भी अदरक का जो है हम यूज़ अपनी चाय में भी करते हैं डेली रूटीन में, और इलायची को हम खुशबू के लिए जो है वो यूज़ करते हैं। तो ये इंग्रीडिएंट्स जो है कुछ हम अपनी डेली चाय वगैरह में भी यूज़ करते हैं, लेकिन इसका आप एक स्पेसिफ़िक वे में काढ़ा बना के यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह जो आपको कोल्ड, कफ़ या फ्लू वगैरह है तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा रिलीफ़ मिलेगा और आप ठीक हो जाएँगे। तो यहाँ पर हमारे 4 से 5 मिनट में इसको पका लिया है, तो लास्ट पर अब हम इसमें ऐड करेंगे चाय की पत्ती, और वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और स्वीटनेस में के लिए मैंने इसमें शुगर भी ऐड कर ली थी। आप चाहें तो इसमें शक्कर भी ऐड करके यूज़ कर सकते हैं। तो अब बारी आती है इसको सर्विंग की, तो इसको सर्व कर लेंगे और गरम-गरम जो है इसको पी लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेमेडी अच्छी लगी, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट भी ज़रूर करिएगा। और मेरे चैनल को फ्रेंड्स ज़रूर सब्सक्राइब करना, ताकि जल्दी से हमारे सब्सक्राइबर्स भी जो हैं वो कंप्लीट हो जाएँ। तो इंशाल्लाह इन कमिंग डेज़ में भी आपके लिए जो है वो ज़बरदस्त सी रेसिपीज़ लेकर आऊँगी। अपना ख़्याल रखिएगा, अपनी फैमिली का भी ख़्याल रखिएगा और दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।